क्या आपको पता है कि चाइना में एक ऐसा फूल पाया जाता है ना, जो देखने में बिल्कुल एक बर्ड की तरह लगता है। जी हाँ, जरा इस इमेज में देखिए, यही वो फूल है जो कि हूबहू एक पक्षी की तरह लगता है। पहली बार में कोई भी इसे देखकर धोखा खा सकता है। दरअसल यह फूल सिर्फ सेंट्रल और ईस्ट चाइना के साथ साथ अमेरिका के कुछ इलाकों में पाया जाता है। इसका पेड़ 30 फीट तक लंबा होता है और ये शंघाई का ऑफिशियल सिटी फ्लावर भी है और इसका नाम यूलान मैग्नोलिया है। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। आप में से बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो वीडियो तो रेगुलर देखते हैं मगर सब्सक्राइब करना भूल जाते हो, तो अभी आप चेक कर लीजिए कि आपने सब्सक्राइब किया है या नहीं। अगर नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। एंड फाइनली वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।